एक बार की बात है। एक गांव में एक टुनटुनी नाम की चिड़िया रहती थी। वह बहुत ही गरीब थी। उसके पास खाने के लिए कुछ नहीं थी और पैसे भी खत्म हो गए थी। इसी कारण से वह रोज जंगल जाकर आम तोड़ के लाती और उसे बेच देती। उससे जो पैसे मिलते उससे वो अपने लिए सब्जियां ले आती। रोज की तरह वह आज भी जंगल आम लाने जाती है और काफी देर आम का पेड़ ढूंढने के बाद टुनटुनी चिड़िया को एक बड़ा सा आम का पेड़ मिल जाता है, जिसे देखने के बाद टुनटुनी चिड़िया बहुत खुश हो जाती है और वह बोलती है, वाह, इस पेड़ पर इतने सारे आम लगे हुए हैं। तभी वह वहां से आम तोड़ के बाजार ले जाती है। मीठे और रसीले आम होने के कारण उसके सारे आम देखते ही देखते बिक जाते हैं। वह खुशी खुशी घर लौटती है और वह सोचती है, मैं फिर कल जंगल जाऊंगी और आम लाऊंगी। और जब वह कल जंगल जाती है तो वह देखती है कि उसी पेड़ पर दोबारा ढेर सारे पके आम लगे होते हैं और तभी पेड़ से आवाज आती है, टुनटुनी चिड़िया, मैं एक जादुई आम का पेड़ हूँ। तुम बहुत ही अच्छी और साफ दिल की चिड़िया हो, इसलिए तुम रोज यहाँ से आम तोड़ के ले जा सकती हो। इसी तरह वह रोज जंगल से आम तोड़ के बाजार में बेच देती और वह खुशी खुशी रहने लगी।